नमस्कार दर्शक बंधु शुभ सकाळ। आज हूँ 9 तारिख जुलाई मास मंगलवार। चलतु जाना देश विदेशर किसी बचा बचा गुरुत्वपूर्ण खबर। जदि आपण मैंने पर्यटन वीडियो को लाइक करना वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करी कमेंट माध्यम जनातु आपण मैंने आम वीडियो क्यों जिला देखुंत। 2000 टंका बढ़ पीएम किसान टंका। 1500 बंधु प्रधान किसान सम्मान निधि योजना कृषक मानक एक बूस्टर डोज भली जो लोक मैंने बहु परिमाण में लाभ पाँच। जुलाई तृतीय सप्ताह केंद्र सरकार चलित आर्थिक वर्षर संपूर्ण बजेट उपस्थापन करेंगे जो समस्त विभाग आशा अधिक रही। विशेषकर ए कृषकों नाम आगे आस 5 ରୁ 10 ଲକ୍ଷ बढ़ आयुष्मान बीमा टंका। आसंता 23 तारिख में पूर्ण बजेट उपस्थापन करेंगे केंद्र सरकार। यह बजेट में स्वास्थ्य एवं शिक्षा क्षेत्र में बड़ निष्पत्ति नहीं पारती सरकार। तेबे यही बजेट प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना बा आयुष्मान योजना बीमार मूल्य 5 लाख रु वृद्धि कर 10 लाख करते बोली चर्चा जोर धरछि। आज राज्य में सबु स्कूल कॉलेज ऑफिस बंद। जानतु केबे पुणी खोलिबा स्कूल। छात्र छात्री आसिला एक खुशी खबर। आज बंद रहिबो राज्यर समस्त शिक्षानुष्ठान। एने दिन विश्वविद्यालय एवं गणशिक्षा विभाग पक्षर सूचना दि जाइछि। करेंगे कुलदीप यादव। कौन अभिनेत्री को विवाह करेंगे कुलदीप यादव पर्सनल लाइफ को नहीं कले खुलासा। T20 विश्वकप 2024 टाइटल जीतवा पर घर को फेरी टीम इंडिया दिल्ली और मुंबई में सम्मान सह स्वागत कर दिल्ली में यही टीम पीएम मोदी को भेटी मुंबई में वानखेड़े स्टेडियम में सम्मानित होगा पूर्व खेलाड़ी एक बड़ विजय पैरेड आयोजित होता। कटिजीव 18 कोटी हिताधिकारी राशन कार्ड मिलबनी चाउल और गहम। दर्शक बंधु राशन कार्ड धारक बड़ खबर बड़ घोषणा कर सरकार। राशन कार्ड उपभोक्ता ना काटी दिज्व संभावना रही। सरकार पक्षर जारी गाइडलाइन अनुसार यह घोषणा कर भी आंचलिक पाणीपाग सूचना मिलूँ 13 रु पुणी बढ़ वर्षा। आसंता 14 कि 15 तारिख बेलू बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सृष्टि होब। यह प्रभाव में गोटे लघुचाप सृष्टि हो पारे। तेणु स्वाभाविक लघुचाप जो राज्य में 13 तारिख वर्षा प्रकोप वृद्धि पाइब। यही वर्षा परवर्ती 4-5 दिन पर्यंत जारी रही बेले राज्यर अधिकांश जिले में वर्षा प्रकोप रही संभावना रही।